ये एक दूसरा वीडियो है, इसमें आप ये नहीं देख पाओगे कि बिल्ली कहाँ है, जो पूरी बिल्ली दिख रही है थोड़ी थोड़ी और करती नजर आ रही है। और देखिए लैब भी आ गई है अपना पेशा देने, वहाँ पे लॉक भी चला रहा है, खतरे में पड़े हुए हैं। अब लैब इन्वेस्टिगेशन करने जा रही है कि कौन है उसके पीछे, शिकार करना चाहता है। बिल्ली बिल्ली बिल्ली, ये देखिए हम सब देख सकते हैं, उसी जगह पे बिल्ली बैठी हुई है, लेकिन तभी लैब पे वहाँ पे बिल्ली घुस रही है। बाप रे, खतरों की खिलाड़ी कैसी इस बिल्ली तो इसका शिकार हो सकती है। अबे जोर जोर से उड़ रही है, गिर रही है, बस अब इस पे चपटा मारेगी, इस पे जाए देखना पड़ेगा। इन्वेस्टिगेशन जारी है, लैब भागते भागते हुए उसने कुछ नहीं किया, वो हमको कूदती हुई भाई कहाँ गई लैब, भाग गई यहाँ है लैब के साथ। OMG